कस्बा थाना के मल्हड़िया गांव में मात्र 2 डिसमिल जमीन के कारण अपने सगे भतीजे को गायब करने का मामला सामने आया है। बता दें कि बिजली देवी का पुत्र अनिल यादव 1 वर्ष से लापता है। बिजली देवी की माने तो रिश्तेदारों से ही जमीनी विवाद चल रहा था और उनके द्वारा ही उनके बेटे को गायब किया गया है। इस मामले में आरोपियों को सजा भी हुई, पर आज भी बिजली देवी का बेटा घर नहीं पहुंचा। इस बाबत पीड़ित महिला पुलिस कप्तान के जनता दरबार में पहुंचकर न्याय की गुहार लगाई। वो ले लेके मोटिवेशन करा लेके तब पता चल तो हम क्या सरपंच पास गेलिए, थाना गेलिए, सब घुरले, ककरो दखल नहीं दिलके। कल के ऊपर जमीन नहीं है, जमीन उड़ी गिरी, बड़ हिस्सा जमीन नहीं है। मुखिया सरपंच बहुत प्रयास करके नहीं दिलके दखल। ओकर बाद कल के पैसा जमा करो दोनों पार्टी। वो कल के कि पैसा जमा करबे कल सोमवार के, वो पैसा जमा नहीं करके कल के हम नहीं करबे कागज बाहर। वो तो मोटिवेशन करा लेल करे। ओकर बाद हमरा सबको कल के तो निकालो कागज छो, हम कोड लिए, कोड में कागज लगेलिए तो कागज निकल के वाला। ओकर बाद ओकरा पर केस भेल। केस भेला के बाद हमर मोटिवेशन कागज निकले के बाद वो सुनी लेलकै कि कागज निकली गेले। 3 बजे करीब हमर बेटा को वो उठा ले। अग्निश के उठाया? धर्मचंद यादव, सुधीर यादव, संजय यादव। कौन है आपका? दिया। आपका दिया है? हाँ। आपका बेटा को कहाँ ले गया? आप कहाँ ले गए गुम करके बाबू? कितना दिन से? साल लगी गए, सिर्फ पंचमी 3 दिन बाकी रहे। अब तो नहीं आया आपका बेटा? नहीं। इससे पहले केस किए थे उस समय? हाँ। उसमें क्या हुआ? ओकरा में संजय यादव के जहल भेले। अभी जेले में है? नहीं, छुट्टी गेलो छे, 6 महीना रहे। ओकर बाद किरण सब बेल करा लेलके बाहर से बाड़ी। तब संजय यादव बेल भेले। अब तो छुटा नहीं है? अभी तक आपका बेटा नहीं आया? नहीं। कैसे क्या बोलता है? वो लोग से पूछे कि कहाँ? हाँ, पूछे लिए कल के जहाँ भेजना था सो भेज दिए, आपको जो करना है करो। कितना जमीन को लेकर आप लोग चल रहा है? अभी 2 डिसमिल जमीन का झगड़ा थी बाबू। जमीन है किसका? जमीन हमरो थे, ओकरो हिस्सा थी, दोनों। वो आपका दिया है? हाँ, भाई खास भाई। हाँ, सगाई भाई। 2 डिसमिल ओकरो नाम है धर्मचंद, 2 डिसमिल करमचंद। कितना उम्र होगा आपका बेटा का? उम्र तो 25 साल है बाबू। ओकरो बने 28 साल। शादी हो गया था? हाँ, शादी भेलो छे। हाँ, तो क्या बोलता है थाना में? क्या बोलता है? थानेदार खूब प्रयासी करके रात दिन खूब दौड़ ले। जब लगार नहीं दिल के संजय के पकड़ी ओकरा थाना करके जेल करके। ओकर बाद पुलिस जाए छे, सब फिदा। पुलिस जाए छे, सब फिदा। तो क्या मांग करने आए हैं आप? एसपी से मिलने हैं अभी आप लोग? हाँ, अखनी मिले लिए लोग। क्या मांग कर? क्या चाहते हैं? चाहे छी कि हमरा बच्चा को दाढ़ी और जमीन जे छे पूरा फैसला जे हेते उचित। हमर बच्चा इस साल भरी से नहीं मिली। क्या नाम है आपका? बिजली देवी। बच्चा का नाम? अनिल यादव। घर? मल्हड़िया, थाना? कस्बा।